फ्रेंड्स, मैं डीकेएस कुमार श्रीवास्तव, हमारे यूट्यूब चैनल दवाई की जानकारी में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं गिलिंटस सिरप के बारे में। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें, लगे हाथ बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको नए नए अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, गिलिंटस के लाभ के बारे में बताते हैं, इसके उपयोग के बारे में, इसके डोज के बारे में बताते हैं। दोस्तों, गिलिंटस बहुत पुराना सिरप है। दोस्तों, ये बड़ी से बड़ी खांसी में बेहतरीन रिजल्ट देता है। जैसे खांसी करने में बेचैनी आता है, खांसी करते करते छाती में दर्द करता है, कभी कभी उल्टी आता है, तो ये गिलिंटस सिरप 2 ढक्कन सुबह 2 ढक्कन शाम लेने से, 2 ढक्कन दोपहर लेने से जल्द से जल्द रिलैक्स पहुंचाता है, नींद भी आता है। दोस्तों, ये गिलिंटस सिरप पीने से बहुत जल्द से जल्द कफ सिरप ये खांसी को ख़त्म करता है। दोस्तों, इसके साथ में बेटनीसोल टेबलेट लेना चाहिए। 2 ढक्कन करके 3 टाइम पीना चाहिए और 2-3 टाइम टेबलेट खाना चाहिए बेटनीसोल। इससे जल्द से जल्द खांसी में राहत दिलाता है। और दोस्तों, इसका प्रिंट का बात करें तो बहुत कम प्रिंट है इसका, 104, और दूसरे कंपनी का 108 रुपया पड़ता है। दोस्तों, और ये कफ सिरप सभी मेडिकल में अवेलेबल है। चलिए दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। थैंक यू वेरी मच।